ये हैं जी अपने प्रयागराज में। अच्छा, प्रयागराज में है ये अपने सकोड़े वाले भाई साहब। ये क्या है भाई? ये देखो सकोड़ा, दिखाना एक बार जरा। एक सिंगल वो हाफ चाहिए, हाफ। हाँ हाफ चाहिए। ये जी मैंने लगाया सकोड़ा अपना, पहली बार खाऊंगा प्रयागराज में आके सकोड़ा। नाम क्या भाई आपका? घनश्याम प्रजापति। घनश्याम प्रजापति के सकोड़े, ठीक है।